हे आमचं न्यू हॉलंड 4710 आहे. हे आता 4WD मध्ये नांगरणी करायला आलं है. अभी 4WD किया है उसको, चारों व्हील चले गए. अभी वो फर्स्ट गियर का लो में है, नहीं फर्स्ट गियर के हाई में डाला उसको. अभी देखते हैं अभी कैसा चलता है. तो आरपीएम सेट किया है और हाई. अभी देखते हैं उसका चाल थोड़ा हाई करके. अभी देखो 4WD में कुछ भी स्लिप नहीं मार रहा है. एक आरपीएम सेट किया है उसका, तो सिर्फ ड्रॉप सेट करना पड़ रहा है. अभी देखो एक फर्स्ट गियर के हाई में चल रहा है 4WD में. हाई 1200 आरपीएम पे सेट किया है उसने. 1200 आरपीएम पे, थोड़ा सा ज़्यादा आरपीएम बढ़ा. थोड़ा जास्त आरपीएम सेट कर. बहुत ही बढ़िया चलता हुआ 4WD का फ़ायदा अब पता चल रहा है. ये ट्रैक्टर सिंक्रो शटल के हाथ में साथ आता है, तो यानी रिवर्स और फॉरवर्ड बहुत ही आसान हो जाता है.